का खरीदा है या फिर क्या है, सच बताइए। मैंने 1200 रुपया दिन का, सॉरी महीने का। हमारा तो घर भी रेंट पे है, 16 BHK रेंट पे है। रेंट पे रहते हैं हम। जब हम जितना पैसे वाला आपको समझ रहे इतना नहीं है ना, नहीं, है ना? उससे भी ज्यादा। देखो बड़ी गाड़ियों की आदत है, वैगन, फॉर्च्यूनर। ओह माय गॉड, ये इतनी महंगी महंगी गाड़ी को नाम मतलब मेरे आगे। Wake up to reality. वेलकम बैक टू न्यू एपिसोड। आप सभी का स्वागत है एक नए एपिसोड में। सभी भाइयों को सबसे पहले तो जय श्री राम, और हमारी बोली में सभी भाई और ताऊओं को जय श्री राम। आज का हमारा इस वीडियो का टॉपिक है बिग बॉस पार्टिसिपेंट रोस्ट। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं कई दिनों से बिग बॉस पर रोस्ट कर रहा हूँ, और आज मैं निकाला बिग बॉस पार्ट 4, जो एल्विस भाई के साथ जो कंट्रोवर्सी चल रही है ना अंदर, उसके ऊपर निकाला मैंने पार्ट 4 आज का। और जो बेमतलब की जो अंदर बातें चल रही है ना, बेमतलब की, उसका सिस्टम भी बहुत तगड़ा है भाई। इसलिए इस बेमतलब की बातों को छोड़ के सिस्टम पर ध्यान दो यार, सिस्टम पर। इसको छोड़ते हैं, चलो आज का इस वीडियो के रोस्ट का है मेन चीज़ है जो सलमान खान भाई ने जो एल्विस भाई को रुआया है अंदर, उस पे है ही मेन रोस्ट वैसे तो, और बेबी का और मनीषा जी पर। स्टार्ट करते हैं आज का ये रोस्ट। लेट्स स्टार्ट। ये गाड़ियाँ सेकंड हैंड है या आपका खुद का खरीदा है या फिर क्या है, सच बताइए। मैंने 1200 रुपया दिन का, सॉरी महीने का। हमारा तो घर भी रेंट पे है, 16 BHK रेंट पे है। रेंट पे रहते हैं हम। जब हम जितना पैसे वाला आपको समझ रहे इतना नहीं है ना, नहीं, है ना? उससे भी ज्यादा। आप ये पहली वीडियो देख रहे हैं। मनीषा जो कह रही है कि आपके पास कौन कौन सी गाड़ी है इतनी महंगी महंगी। मनीषा जी, आपको बताना चाहता हूँ कि उसके पास जो गाड़ियाँ है ना, उस गाड़ी की कीमत अपर से अपर है। जितनी वो गाड़ी है ना, उसके ऊपर इतने का तो नंबर प्लेट ही चढ़ रही है। जो कह रहे हैं 1200 BH का फ्लैट में रहता हूँ, इतना किराया देता हूँ, हैं भाई वो खुद का फ्लैट है उसका। 15 करोड़ का तो फ्लैट ले रखा है। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। हाँ, और जो वो 14 करोड़ का 15 करोड़ का जो घर बनवा रहा है ना गुड़गांव में, वो है उसका। जो आप ये कह रहे हो फॉर्च्यूनर बड़ी गाड़ी होती है, ये होती है, भाई तेरी डिमांड सी भी बहुत हाई डिमांड की गाड़ी है उसके पास। पोर्श जली ना, तेरी भी जली ना। मेरे भी सपना पोर्श लाने का वैसे, पर भाई के पास है ओल्ड है। उसका सिस्टम इतना तगड़ा है। जो ये गाड़ी की बात कर रहे हैं ना, ये गाड़ी उसके काफिले में चलती है जब वो अपना मीटअप करने जाता है। ध्यान रखना, और ऐसी टुच्ची बातें ना करें उसके आगे कि है ना आपके पास ये छोटी गाड़ी है, ये नहीं है, ठीक है? और वो अपनी वाली पे आ गया ना तो सिस्टम हैंग कर देगा। इसको छोड़ते हैं और अगली वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। देखो बड़ी गाड़ियों की आदत है, वैगन, फॉर्च्यूनर। ओह माय गॉड, ये इतनी महंगी महंगी गाड़ी को नाम मतलब मेरे आगे। Wake up to reality. बेबी का एल्विस भाई से कहती है कि ना हमारी नज़र में तो जी वैगन तो छोटी गाड़ी, जी वैगन हुई, फॉर्च्यूनर ये सबसे बड़ी गाड़ी है। उसको बताना चाहता हूँ कि इससे महंगी गाड़ी उसके पास है। पोर्श हुई ये गाड़ी है भाई, वो मर्सिडीज लेने की तैयारी में है। 90 लाख की गाड़ी आती है, 1 करोड़ की पड़ती है। 1.5 करोड़ की पोर्श में आटता है वो, और जो पोर्श पे नंबर चढ़ रहा है उसकी कीमत देख लेना कितनी है। के लोगों को स्कीमें बता दे। भाई के पास फॉर्च्यूनर के नंबर है, उसकी कीमत ही इतनी ज़्यादा है, नंबर प्लेट की कीमत ही इतनी ज़्यादा है कि तुम्हारा घर चला जाएगा, दुबई वाला भी और इंडिया वाला भी, जब भी वो नंबर प्लेट ले आएगा। अरे कहना क्या चाहते हो? उस नंबर प्लेट की कीमत ही 23 लाख है, और गाड़ी की कीमत तो लगा लो अलग है। इसलिए ऐसी बात मत करें उसके आगे कि फॉर्च्यूनर बड़ी गाड़ी, ये बड़ी गाड़ी है। और ये गाड़ी तो उसके काफिले में चलती है जब वो जाता है कहीं। और जो आप बातें कर रहे हैं इतनी महंगी महंगी गाड़ियों की, वो तो उसके दोस्त लेके जा रहे हैं,
दोस्त उसकी जान है, ठीक है। इसलिए कृपया करके आपसे निवेदन है कि बाहर आने के बाद अपना इंस्टाग्राम हैंडल खोल के देख लें और उस पर एल्विश यादव नाम सर्च करें, उसके पता चल जाएगा उसके पास कौन कौन सी गाड़ी है, कौन कौन सी नहीं है। सिस्टम पता चल जाएगा, मेन तो सिस्टम। जो अविनाश को सिस्टम समझ नहीं आ रहा ना, वो समझ आ जाएगा कि सिस्टम है क्या, ठीक है। समझ जाओ और समझ जाओ। इसको छोड़ते हैं और अगली वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जो सलमान खान ने हमारे एल्विश भाई को इतना तगड़ा जो रुआया है ना, उस बात की ओर। अब ये क्लिप देखना, मैं इसमें बीच में डिस्टर्ब करूँगा, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से, पर अब ये क्लिप देखो और पता लगाओ। ये जो आपको ज्वाइन करते हैं, हाँ, वो 1000 रुपए दे के ज्वाइन करते हैं आपके। एक काम कर लो, हाँ, ये अगर आपके लिए जान दे देंगे ना, हाँ, तो ना कि जान मत देना भाई, हाँ, 500 रुपए मुझे फॉलो कर ले, मुझे दे। कह रहे हैं कि 500 रुपये में जो आपने फैन फॉलोइंग कर रखी है वो मेरे को भी करा दो। उसका भाईचारा कमाने के लिए दिन रात एक करनी पड़ती है। 36 बिरादरी का सपोर्ट है, उसको सिस्टम है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगली वाली क्लिप देखो आप। देखना है कि कितने लॉयलिस्ट हैं आप। हमारा भाई एल्विश कहीं पे भी दिल से बुरा नहीं है, वो साफ है दिल का, ठीक है। और जो मेन एल्विश आर्मी को बोली गई है कि वो देखो 500 रुपये वाली बात, तो देखो मेरे को बुरी लगी, तुम मानो या मत मानो। लगा है ना कि फ्री के हैं भाई। पहली बात तो कोई भी बंदा किसी को ऐसे ही फॉलो नहीं करता। आप ये कह रही हो 500 रुपये में ये आ जाते हैं। जितना तो इनकम टैक्स नहीं भरता होगा भाई, उतने का तो वो टैक्स हमको सिखा रिया है। इनकम टैक्स जो साल का भरते हो ना, वो 1 महीने का लड़का भरता है। इसलिए समझ जाओ उसका सिस्टम कितना तगड़ा है। और जो तुम इनकम टैक्स भरते हो ना, उतने का तो वो NGO है उसके पास, उसमें भंडारे में दान कर देता है। बातें करा लोटा, ये अश्लील है ये लोटा। तो ये हरियाणा वाले सबसे पहले दान पुण्य पर विश्वास रखते हैं, बाद में और भी। सिस्टम ही इतना तगड़ा है भाई का। जो तुम 500 रुपये की बात कर रहे हो ना, तुम्हारा घर बैठ कौन सी नहीं है भाई। उसने ऐसा नंबर प्लेट लेके पटक रखी है अपने पापा के लिए कि जो उसके पापा की गाड़ी आएगी ना, अंकल जी की, मतलब हमारे अंकल जी की और एल्विश भाई के पापा की जो गाड़ी आएगी ना, उस पर नंबर देखना, ज़्यादा नहीं पाएगा, 6 डिजिट का नंबर पाएगा। और सिस्टम बस इस वीडियो के माध्यम से मैं एक ही बात कहना चाहूँगा। पहले डिस्क्लेमर नहीं दे पाया, इसलिए लास्ट में दे रहा हूँ कि इससे ना हेट मत फैलाना आप लोग, बस हेट मत फैलाना। मैंने प्यार के लिए वीडियो बनाई क्योंकि एल्विश भाई को हम पूरा सपोर्ट करते हैं। और जो एल्विश भाई का गुड़गांव के अंदर जो उसका पोस्टर काटा था, तो एल्विश भाई फोटो काटी और सलमान खान की छोड़ दी। उस भाई को भाई एक ही बात कहना चाहूँगा, इतनी हेट मत फैलाओ भाई। जय श्री राम बोलो और सुख से रहो और काचे काटो, ठीक है। और एल्विश भाई को सपोर्ट करो। अभी वो चल रहा है जियो सिनेमा के नीचे जाएं आप जल्दी से, और हैशटैग ई बड़ा और सारे वर्ड छोटे, फिर आई बड़ा एस छोटा, द बिग बॉस टी बड़ा और बी बड़ा, ये वर्ड लिख के भाई को सपोर्ट करो। आपके बार बिग फिनाले जीतना है हमें किसी हाल में भी, और अगली बार फाइनल आएगा और वो भी जीतना है, क्योंकि ट्रॉफी आपके बार हरियाणा में लानी है। सिस्टम। जय श्री राम सभी भाइयों को। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट में बताएं कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।